हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो यहाँ पे मैं मंदिर साफ़ कर रही हूँ क्योंकि कल चंद्र ग्रहण था। तो चंद्र ग्रहण से अगले दिन या फिर उसी दिन नहा धोकर जो है इस तरह के काम किए जाते हैं, मंदिर साफ़ किया जाता है। तो मैं मंदिर साफ़ कर रही हूँ और मैं कुछ जो है बर्तन हैं और जो मूर्तियाँ हैं जिनको हम धो सकते हैं उनको ले आई हूँ मैं किचन में धोने के लिए, साफ़ करने के लिए। तो पहले मैंने सिंक को अच्छे से साफ़ कर लिया है। उससे पहले भी मैं सिंक साफ़ करके गई थी जब बर्तन साफ़ करे थे, लेकिन मैंने एक बार फिर दोबारा उसको साफ़ कर लिया है। और जो मैं ये मूर्ति साफ़ कर रही हूँ या भगवान जी के बर्तन साफ़ करूँगी, इनके लिए मैं अलग से एक कपड़ा रखती हूँ। छोटा सा तौलिए का कपड़ा है जिसको मैंने काट के रखा हुआ है। मैं जिससे बर्तन मांजती हूँ उससे भगवान जी के बर्तन या फिर भगवान जी को नहीं साफ़ करती हूँ। और मैं वो साबुन भी यूज़ नहीं करती हूँ, विम जेल मैं रखती हूँ अलग से भगवान जी के लिए यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे मैं मंदिर का कपड़ा भी चेंज करूँगी और सारी जो फ़ोटो हैं जिनको हम धो नहीं सकते हैं उन पे मैं साफ़ वाला कपड़ा ले लिया है मैंने। अब उस साफ़ कपड़े से साफ़ कर लूँगी और जिनको हम साफ़ कर सकते हैं, पानी से धो सकते हैं, उनको पानी से धो लिया है। और जिनको कपड़ा मार के साफ़ कर सकते हैं उनको मैं कपड़ा मार के साफ़ कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने मंदिर में दूसरा कपड़ा बिछा लिया है और मूर्ति वगैरह रख दी है यहाँ पे। जो पहले जिस तरह से पहले सेट था उस तरीके से ही मैं सेट कर दूँगी। और उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा गंगा जल छिड़क दूँगी जिससे कि साफ़ हो जाए, शुद्ध हो जाए। तो ये सब करने के बाद मैं जोत लगाऊँगी क्योंकि मैंने सुबह से जोत नहीं लगाई थी, क्योंकि मुझे मंदिर साफ़ करना था और मैं नहाकर ही मंदिर में हाथ लगा सकती थी। तो इसलिए मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, आज थोड़ा सा लेट ही सही। तो मंदिर साफ़ करने के बाद मैं आ गई हूँ फ्रिज साफ़ करने के लिए। फ्रिज काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी तो मैंने सोचा कि मैं आज ही कर देती हूँ। तो फ्रिज की मैं सारी जो सामान है मैंने बाहर निकाल लिया है। ऊपर वाला जो पोर्शन है वो तो मैंने साफ़ कर दिया है। एक बार मैं फ्रिज को ऐसे ही कपड़े से या कोलिन लेकर साफ़ कर लेती हूँ। दो कपड़े रखती हूँ, एक साफ़ वाला और एक मतलब पहले साफ़ करती हूँ, दूसरे वाले से दोबारा मार के साफ़ करती हूँ। तो जितने भी बर्तन हैं वो सब मैं फ्रिज के साफ़ कर लूँगी और अंदर अच्छे से फ्रिज को क्लीन कर लूँगी कपड़े से। दो कपड़े हो जाएंगे क्योंकि एक कपड़ा गीला हो जाता है हल्का सा फ्रिज में से जब हम फ्रिज ऑफ़ कर देते हैं, तो उसमें से पानी से निकलता रहता है। और एक दूसरा साइड में कपड़ा रखती हूँ सूखा, जिससे उसे बाद में साफ़ करती रहूँ। तो वो दो बार में अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो मैं सारा फ्रिज जो है मेरा साफ़ हो चुका है। जो बर्तन मैंने साफ़ करे हैं वो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ फ्रिज के अंदर, और जो बाकी का सामान है उसको भी फ्रिज में सेट करना है। और जब फ्रिज साफ़ करते हैं या कोई भी चीज़ हम साफ़ करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। उस दिन दिल करता है कि हम वही चीज़ खोल खोल के बार बार देखते रहें। तो आज मेरे साथ ऐसा होगा कि मैं फ्रिज को बार बार खोल कर देखूँगी। अच्छे से सेट कर दिया है, हर चीज़ जो है जगह पे रख दी है। तो बस फ्रिज पूरा साफ़ हो चुका है और मैं यहाँ पे अब बाहर साफ़ कर लूँगी। कोलिन ले लिया है अच्छे से ऊपर नीचे से। यहाँ पे भी मैं सेम वही चीज़ करूँगी, पहले एक कपड़े से करूँगी फिर दूसरे कपड़े से करूँगी। और जो रबड़ होती है फ्रिज के अंदर उसे बहुत आराम से साफ़ किया जाता है। अगर आप उसको कपड़ा डाल डाल के ज़्यादा कपड़ा डाल के साफ़ करते हैं तो वो चौड़ी हो जाती है, जिसकी वजह से वो रबड़ ख़राब हो जाती है। तो मेरा फ्रिज जो है लगभग पूरा साफ़ हो चुका है और आज मैंने इसको बाहर नहीं निकाला है क्योंकि मैं दो तरीके से साफ़ करती हूँ। एक बार पूरा फ्रिज को मैं आगे ले आती हूँ, डीप क्लीन होता है जिसको धोना भी बोल सकते हैं। तो एक बार उस तरीके से करती हूँ और एक बार कोलिन लेकर कर लेती हूँ। तो आज मैं इस तरीके से साफ़ कर रही हूँ। और ऊपर की साइड में एक मैट है जो सब्जी वाले के ऊपर आप देख रहे होंगे, जहाँ पे मैं आलू प्याज रखती हूँ उसके ऊपर रखी हुई है मैंने। वो ऊपर से उतार के उस पर चिकनाई जमी हुई है, तो उसको धोकर मैं बाद में ऊपर रखूँगी। तो फ्रिज मेरा पूरा साफ़ हो चुका है। और जो ये मैंने लिए हुए हैं मैग्नेट है ये, इसको मैं फ्रिज पर लगा दूँगी। तो फ्रिज साफ़ होने के बाद मैं यहाँ पे दाल रख रही हूँ बनने के लिए। चने उड़द की दाल रखी है, इसमें नमक, हल्दी और घी डाल दूँगी 2 चम्मच। ये वाला घी मैं इस तरीके से खाने में ही यूज़ करें क्योंकि रोटी में लगा के या ऊपर से डाल के इस घी में टेस्ट नहीं आ रहा है। और मेरे पास कुछ कमेंट्स आते हैं कि मैं अपना जो नमक का है मसालदानी में जो मैंने नमक रखा हुआ है वो मैं वहाँ से हटा दूँ, उसे अलग जार में रखूँ, कांच के जार में। तो मैं भूल जाती हूँ जब मार्केट जाती हूँ, तो मैं बहुत जल्दी उसको चेंज कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं चावल बना रही हूँ। एक साइड दाल चढ़ाई हुई है और दूसरी साइड मैंने चावल छोंक दिए हैं। तो जब तक दाल और चावल बनते हैं, क्योंकि दाल को तो अभी तड़का लगाना है, तो तब तक मैं इसकी जो छोटी सी टोकरी रखी हुई है इसमें सामान है, इसके सारे डब्बे साफ़ कर लूँगी। उस टोकरी में अच्छे से कपड़ा मार लूँगी।
और जब हम इस तरीके से किसी भी काम में लगते हैं तो हमें लगता है कि चलो अब इसको इस तरीके से भी साफ़ कर लेते हैं, यहाँ से भी साफ़ कर लेते हैं। पूरे जो है मेरा मन था कि मैं पूरे किचन को ही आज साफ़ कर दूँ, लेकिन मैंने बहुत हद तक साफ़ किया है। तो इसका भी मैंने सामान उतार लिया है, इसको भी मैं धो दूँगी पानी से, साबुन लगा के अच्छे से। तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है, बहुत आसानी से लग जाता है। ड्रिल मशीन से पीछे को करके इसमें पेच वगैरह जो भी होता है उसमें करके ये सेट हो जाता है आराम से। और फिर आप इसमें कुछ भी रख सकते हैं, डब्बे रखना चाहते हैं, कप प्लेट्स कप रखना चाहते हैं, कटोरियाँ रखना चाहते हैं, जो भी अपने हिसाब से आप रखना चाहते हैं वो आप इसमें रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अब दाल के तड़के के लिए प्याज वगैरह काट रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया था और हरी मिर्च थी और एक टमाटर, लहसुन, अदरक। तो कढ़ाई ले ली है मैंने लोहे की, इसमें घी डाल लिया है। और कढ़ाई को, लोहे की कढ़ाई को यूज़ करने से पहले मैं उसे अच्छे से कपड़े से साफ़ कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पे हींग जीरा डाला गर्म होने के बाद, और उसके कुछ सेकंड्स बाद मैंने यहाँ पे प्याज और हरी मिर्च डाला। और जब प्याज हरी मिर्च थोड़े से रंग चेंज हो जाएगा उनका, तो मैं उसमें डालूँगी लहसुन और अदरक, जिसको मैंने कद्दूकस करके रखा है। तो इनको मैं थोड़ी देर होने दूँगी और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी टमाटर। और टमाटर को टाइम लगता है थोड़ा। तो अभी मैं इसमें डालूँगी सूखे मसाले, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, सिर्फ यही डालूँगी क्योंकि हल्दी और नमक मैंने दाल को बॉईल करते वक्त डाल दिया था। तो टमाटर को थोड़ा टाइम लगेगा पकने में। तो टमाटर पक चुके हैं, इसमें मैं अब डाल रही हूँ कसूरी मेथी और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा सिर्फ स्वाद के लिए, खुशबू के लिए। और उसके बाद बस दाल डाल दूँगी और दाल बनकर है तैयार। और चने उड़द की दाल मुझे अच्छी लगती है। तो बस ये दाल बन चुकी है। इसको मैं वापस उस वाले ही कुकर में निकाल लिया है मैंने, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में दाल सब्जी बनाकर नहीं हम रख सकते हैं, उसका रंग चेंज हो जाता है, उसका स्वाद चेंज हो जाता है। तो लोहे की कढ़ाई को मैं ईंट से साफ़ करती हूँ। पहले मैं जो बर्तन मांजने का होता है उससे साफ़ कर लूँगी, लोहे का जूना और स्पंज। और उसके बाद मैंने ईंट रखी हुई है, ईंट का टुकड़ा होता है जिससे तवे को साफ़ करती हूँ, उसी से मैं इस कढ़ाई को साफ़ कर रही हूँ। वैसे तो मुझे इसे लाए हुए ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, लेकिन जब भी मैं इसको यूज़ करती हूँ तो मैं इसको इस तरीके से ही साफ़ करती हूँ। और आप अगर ईंट से लोहे के तवे को और लोहे की इस कढ़ाई को साफ़ करते हैं तो वो हमेशा चमकते हुए रहते हैं, वो ख़राब नहीं होते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से ये साफ़ हो गई है। सिर्फ आपको ईंट का टुकड़ा रखना है। और उसके बाद मैं आ गई हूँ बाहर। गुड्डू की ड्रेस धोई थी तो मैं उसको पलट रही हूँ बार बार आकर, क्योंकि मौसम ऐसा ही है। बारिश तो नहीं हो रही थी, लेकिन फिर भी बार बार आकर देखना पड़ रहा था किचन में से कि कहीं बारिश ना हो जाए, कहीं ड्रेस भीग ना जाए, जितनी सूखी है उससे ज़्यादा गीली ना हो जाए। तो धूप तो नहीं निकल रही, लेकिन बाहर गर्माहट है, तो उसकी वजह से मैं जो है कपड़े बाहर ही डाल रही हूँ। जो कल मैंने मशीन लगाई थी वो वाले कपड़े, तो इस स्टैंड को भी बाहर रख दूँगी। और जो कपड़े थोड़े बहुत सूख गए हैं उनको ले जा लूँगी और इन कपड़ों को थोड़ा पलट दूँगी ताकि ये जल्दी सूख जाए। कहाँ हुई? दूध पिएगी? दूध पिएगी? चप्पल निकालो, निकाल ली। कपड़े पहनो। सुनो, मेरा फोन गिर गया था, तब से आवाज कम आ रही है इसमें। थोड़ी देर पहले। वेरी गुड के मैंने जानबूझ के थोड़ी ना गिरा। तो अभी बज रहे हैं 2 और फोन में पता नहीं क्या हो गया, गिर गया है, आवाज कम आ रही है। तो हम लोग खाएंगे खाना बैठ के, दाल चावल। और मैं बहुत थक चुकी हूँ। थोड़ा सा किचन का नीचे का रह गया है, उस पर कपड़ा मारना है लकड़ी पे, तो वो करना है। तो वो कर लूंगी थोड़ी बहुत देर में। अभी तो नहीं करूंगी, खाना खाऊंगी, बर्तन करूंगी और थोड़ी देर आराम से बैठूंगी, बच्चों के साथ बातें करूंगी। कैरम खेलोगे मेरे साथ? आप? हाँ, मैं 2 बज रहे, मैं कैरम खेलने का टाइम है मेरे पास। देना चश्मा। जैसिका को सिखाओ कैरम खेलना, इससे ख्याल खेल लो। मुझे आपके साथ अच्छा लगता है कैरम खेलना। 50 रुपए जीतना। हाँ, अपने पति से तो जीते 50 रुपए, दुनिया से तो जीत लिए। घर के पैसे घर में ही तो रहे, आपसे जीत के। ये गाड़ी का ये कौन लेके आया गाड़ी से निकाल के? कौन लाया निकाल के? टेस्ट कैसा हुआ? बहुत गंदा हुआ तेरा। इधर आ। क्यों हुआ गंदा?
मैं तो सास सुना रही मम्मी को हूँ। बता सास स्कूल के बच्चे चिल्लाने लग गए। तेरा गंदा हो गया टेस्ट। इसका कब को आलू करो इधर आके। हेलो हेलो गाइस, वेलकम माय चैनल। एक बार और एक बार और एक बार और। हेलो गाइस, वेलकम माय चैनल। तू तेज बोल। उन्होंने कैसे बुला रखा है, मुझे समझ में नहीं आज आया। ना कार्यक्रम है विकास नगर। उसमें जीतेगा जो। जीतेगा नहीं, उसमें मतलब बीजेपी में लोग आएंगे ना। मेरे बच्चों को नहीं बुलाया। नहीं, मैं बच्चों को तो पता नहीं किया ऐसे लोग। क्या करना होगा वहाँ जाके। फिर आओ, बैठेंगे अपना कार्यक्रम बनाएंगे अपनी गाड़ी के बारे में। फिर हम ऐसे हमारे जो ना पसंद आएंगे उन लोगों को चलेगा वो पैकेज। आज बता रहे हो आप। आज ही तो है वो कार्यक्रम। आज ही उन्होंने बताया है। कल बताया था मेरे फोन आया था क्या पाओ। औरतों को पहले बताना होता है, उनके 100 काम होते हैं। ट्रेडिंग हो गया, सजना संवरना हो गया, मतलब एक रात पहले कौन बताता है। इतना बजे मुझे फिर हम कहाँ जा रहे हैं यार। हाँ तो आप तो मुझे कहीं नहीं लेके जाओगे, तो मुझे पता है आपको तो छुट्टी नहीं है। कैरम तक तो खेल नहीं सकते मेरे साथ। सबके सामने मना कर दिया। दिल रखने के लिए बोल दिया होता, झूठ ही बोल दिया होता। तो ठीक। काश के दिल रखने के लिए ही बोल दिया होता। और बोल रहे हम कहाँ जाएंगे, कुछ ऐसा है कि भाई कहीं से क्या है, महिंद्रा वाले ना, तो हाँ वो मतलब पैकेज दे रहे हैं, कपल को बुला रहे हैं शाम को, उनमें से ही वो चुनेंगे किसको देते हैं। सबको तो नहीं देंगे, ऐसे तो बहुत सारे लोग होंगे। हाँ तो जब जा ही नहीं रहे, क्योंकि मेरे हस्बैंड को तो रात में ले जाने का भी टाइम नहीं है। अगर शिकायतें करने बैठूं ना विपिन की, तो बहुत सारी शिकायतें हैं। सबसे बड़ी तो यही है। वैसे ये अच्छे हैं, मैं ये नहीं कहूंगी कि ये बुरे हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी चीज होती है वो ये होती है कि एक तो छुट्टी हो आदमी की महीने में। हाँ ये है कि इनके पास टाइम होता है, जैसे कि दोपहर में बच्चों को लेके आ गए या जाना है मार्केट चले जाएंगे, लेकिन 2:30 बजे के बाद हम कहीं नहीं जा सकते। बहुत मुश्किल टाइम होता है वो इनके लिए टाइम निकालना। निकाल लेंगे लेकिन बहुत मुश्किल होता है इन्हें किसी भी हाल में 3 बजे अपने ऑफिस पहुंचना होता है, और बस फिर इनका काम शुरू हो जाता है 3 बजे। कितने बजे तक? 8, 8:30, 9। 8, 8:30, 9, कई बार 10, जैसे त्योहार वगैरह कई बार 2:30 बजे रात के। हाँ देहरादून थे तब तो बहुत लेट आते थे, 12 बजे 2 बजे इस तरीके से। लेकिन टाइम नहीं है मेरे लिए, टाइम नहीं है मेरे बच्चों के लिए, टाइम नहीं है। तेरे लिए टाइम नहीं है बस। हाँ तो क्या कहाँ टाइम है मेरे लिए। हाँ लेकिन अब 15 अगस्त का वेट हो रहा है, वही 15 अगस्त आएगा तब हम कहीं जाएंगे, तब हम 15 निकलेंगे। अगस्त ही शायद मुश्किल हो रहा। क्यों? प्रेस क्लब की बैठक बना रहे उस दिन के लिए प्रोग्राम है। ऐसा करो तुम ऑफिस में रहने लग जाओ, मिल जाया करो कभी कभी आके। तो करेंगे बैठक उस दिन करते हैं, 15 अगस्त को छुट्टी रहेगी सबकी। मतलब 15 अगस्त की भी बाहर प्लानिंग हो रही है दोस्तों की। दोस्तों की नहीं यार, ऑफिस सब स्टाफ। सब स्टाफ वालों की, मतलब उस दिन भी बीवियों से छुटकारा पाना है। इतनी बड़ी टेंशन लगती है बीवी। यार तुम कैसी कैसी बातें करते हो। कई बार क्या हो यार, तुम कैसी बात करो। 15 अगस्त की छुट्टी मिलती है, घर से बाहर नहीं निकल जाना उस दिन। मैं बता रही हूँ, जहाँ निकलोगे मेरे साथ निकलोगे 15 अगस्त को, समझ आई? कहीं नहीं जाना 15 अगस्त को। 15 अगस्त को सुबह गायब हो जाऊंगा। सुबह गायब हो जाओगे कहाँ पे? घर से बाहर ये नहीं, तो ये बोलो ना। बोल रहा हूँ। तो मैं इनको खाना दे देती हूँ, बच्चों को खाना दे देती हूँ, आप लोगों से मिलती हूँ थोड़ी देर। खाना खाने के बाद मैंने पहले बर्तन साफ़ किए, फिर किचन को समेटा, स्लैब फैल जाती है, गैस गंदी हो जाती है, तो वो सब साफ़ किया। फिर मैं किचन से जा रही थी, लेकिन मैंने सोचा कि चलो इसको भी करते हुए चलते हैं। ऊपर वाला जो एरिया है जहाँ पे इस तरह का काम हो रखा है फर्नीचर का, वो मैंने सुबह में कर दिया था, सामान निकाल के, और जो मैंने उसमें अखबार बिछाए हुए हैं वो सब अच्छे से सेट कर दिया था, कपड़ा मार मार के। नीचे का रह गया था, तो नीचे का मैं अभी कर रही हूँ। अंदर से मैंने सुबह में ही सेट कर दिया था। उस टाइम मुझे लेट हो रहा था क्योंकि मुझे पूजा करनी थी, मंदिर समेटना था, तो मुझे लगा कि पहले मैं नहा लेती हूँ, ये काम तो बाद में भी हो जाएगा, इसमें हम कोई गंदे नहीं होंगे। तो यहाँ पे ये बहुत सारे कपड़े हो गए हैं, जिससे मैंने फ्रिज साफ़ किया है, मंदिर साफ़ किया है, मंदिर में जो बिछाया हुआ था वो, और अभी जिससे मैंने कैबिनेट साफ़ किया है वो तौलिया भी हो गया है। तो ये सारे मेरे किचन के ही कपड़े हैं, मतलब ये जो तौलिए हैं ये किचन के हैं, बाकी मंदिर के अलग हैं। तो इनको मैं बाहर या बाथरूम में नहीं धो सकती हूँ, क्योंकि किचन हो या मंदिर हो, ये दोनों चीज़ बहुत ज़्यादा साफ़ और बहुत ज़्यादा शुद्ध मानी जाती है। तो इसीलिए मैं किचन में जो है सिंक मैंने अच्छे से अपना साफ़ किया, उसके बाद मैं इन्हें सिंक में साफ़ कर रही हूँ। और विम जेल ले लिया है मैंने, क्योंकि मंदिर के कपड़े थे इनमें, किचन वाले तो मैं कर लेती हूँ उससे साफ़, जो बर्तन मांजने का होता है। तो मैंने बहुत सारा काम किया है आज, और मैं बहुत ज़्यादा थक भी चुकी हूँ।
लेकिन काम नहीं ख़त्म होता है, चाहे हम थके हों या ना थके हों, काम को इस चीज़ से मतलब नहीं होता है। काम तो और भी था थोड़ा बहुत, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं अब बस ख़त्म कर देते हैं। तो मैं बाहर से कपड़े ले आई हूँ, क्योंकि बाहर रखा था स्टैंड, तो थोड़े बहुत जो है वो सूख गए हैं। सूखे हुए थे वो, लेकिन गीले गीले से रहते हैं, तो थोड़ा बाहर रखा तो वो अच्छे से जो है लग रहा था कि हाँ अब इनकी तय कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कपड़ों को जो है तय करने के लिए बैठ गई हूँ। अभी भी कुछ मोटे कपड़े हैं जो बाहर ही पड़े हुए हैं, और तन्मय अपनी मस्ती में लगा पड़ा है। मैं जब उसको बोलती हूँ टाइम से सोने के लिए, वो सोता नहीं है, और जब उसका टाइम नहीं होता है तब वो सोता है। तो यहाँ मैं अब आपको एक बार फ्रिज दिखा देती हूँ, क्योंकि इसको मेरा भी मन कर रहा था बार बार देखने का। और ये जो मैंने इधर फ्रिज पे लगाए हुए हैं, ये मैंने स्नैपडील से लिए थे, शायद ये 200 या 250 के आए थे। तो पूरा फ्रिज सेट कर दिया है, सारी चीज़ें अच्छे से बिल्कुल रख दी हैं। मैं टोकरियाँ वगैरह नहीं रखती हूँ फ्रिज में, मुझे ऐसे ही अच्छा लगता है। तो चलिए अब मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।